इन पंछियों की आवाज सुनकर लोगों की पैंट गीली हो जाती है। मजाक से हटके लास्ट वाले से तो पीली भी हो जाती है। नंबर Oh my 5 God! व्हाइट बेल पंछी तो है। किसी जंग के सायरन की तरह है। नंबर 4 कीवी बर्ड, इसकी आवाज किसी मॉन्स्टर फल होता है ना? की चीख जैसी है। ओह माय गॉड, गॉडजिला का छोटा भाई। कैसोवेरी, इसकी आवाज रात में काफी डरावनी लगेगी। जानवर की आवाज। लास्ट वाले को सुनने से पहले अगर आप कोई रात में जागने वाले उल्लू नहीं हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। लाइक और सब्सक्राइब वही करेगा जो एक इंसान है, रात में जागने वाला उल्लू नहीं। नंबर 1 लून, इसकी आवाज सुनो और कमेंट्स में बताओ फनी लगी, नॉर्मल लगी या हॉरर। भाई अगर रात में सुन लिया ना, चित्र उड़ जाएंगे इंसान के।